ग्रुप के साथी हैं वो लेट हो गए, तो इंशाल्लाह जैसे ही आते हैं पॉइंट की तरफ। माशाल्लाह व्यू देखें। ओके, ये देखें गाइस, ये अब आ रहे हैं नवाब। ये जो है बहुत लेट हो गए और उन्होंने जो है ना हमको ख्वार और रैली लो ख्वार कर दिया था। चलो चलें ठीक है। हेलो पब्लिक, हम पहुंच गए हैं केमाड़ी। देखते हैं हमारी लॉन्च कहाँ है। बोलो तो सही। फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है, दुआ करें पब्लिक, देखते हैं क्या होता है। आज इतवार का दिन है, रश बहुत है यहाँ पे। छोड़ो बिठाओ, आपका बेटे और मनोज के बीच में इसको बिठाओ। इधर कोने पे मैंने ये दिया पूरा बुक हो गया। इधर वो लड़का नहीं जो बैठा है नीचे जाकर जाओ। तीन बंदों की सेटिंग है। हाँ 3 बंदों की कहाँ है? नहीं, इससे 1 रुपया कम नहीं, नाराज नहीं होना इसमें। हाँ पूरा नहीं मानना, आप पैसे ले रहे हो। ये नहीं है ये हाँ ना, ऐसे पूरा 3 बंदों का खाली एक साथ है। पीछे नहीं है। शिकारी देखें आप, इतवार का दिन है आज, शिकारी बहुत है। सबकी छुट्टी होती है तो लोग निकलते हैं शिकार। और कुछ लोग जो है मनोड़ा की तरफ भी जाते हैं यहाँ से, और वो बड़ी लाइन देखें आप। बहुत रश है यहाँ पे। ये देखें पब्लिक, ये हमारे काशिफ भाई हैं और ये कांटा मारने का तरीका हमको सिखाएंगे। बहुत आसान तरीका है, यकीन करें जितनी परेशानी मुझे हो रही है बहुत ज़्यादा आसान तरीका है। देखें ये हमारे उमेर भाई हैं, ये बहुत अच्छे फिशरमैन हैं माशाल्लाह। ये देखें कांटा ये बन गया, समझ लें जैसे जैसे बस बन गया। बड़े मुश्किल से बोट चल हाँ खाने में माशाल्लाह माशाल्लाह किसर आवे डायरेक्ट कूलर में व्यू है। बनाना भाग अल्लाह पाक ये जिंगा से काम बने है। कूलर बोल कूलर बहुत बड़ी
एंड कर दिया मेरा भाई, एंड कर दिया, दम हो गया, दम। इस सर भी जाम है मेरा। हमारा शिकार देखें नाज़रीन, आज का ये हमारा शिकार माशाल्लाह। ये आज हम हमारे भाई माशाल्लाह माशाल्लाह निकलने हमारा ये देखिए माशाल्लाह, ये साइज है। और ये देखिए माशाल्लाह बहुत सारे दाने लगे हैं, देख रहे हैं आप, फड़फड़ाते हुए दाने। माशाल्लाह बहुत अच्छा शिकार हुआ, सबको मज़ा भी बहुत आ गया, बहुत मज़ा आया। हमारे भाई ये हमारे सब्सक्राइबर हैं, चल दे दे यार। व्यूअर्स आप देख रहे हैं, आज हम आए थे उमेर भाई के साथ केमारी से लॉन्च में फिशिंग के लिए। और ये उमेर भाई बैठे हैं। उमेर भाई मज़ा आया? मज़ा आया आपको? एहसन भाई कैसा लगा आपको? माशाल्लाह आज बहुत मज़ा आया। आज हम फर्स्ट टाइम इधर केमारी पे फिशिंग के लिए आए थे। तो ये देखें आप, अब हमारी वापसी की तैयारी है। और माशाल्लाह शिकार भी आज अच्छा हुआ, सही हुआ। फर्स्ट टाइम आए थे और बहुत अच्छा लगा उमेर भाई के साथ। उमेर भाई माशाल्लाह बहुत अच्छे फ़िशर हैं, बहुत अच्छे फ़िशरमैन हैं माशाल्लाह, वो बहुत गाइड करते हैं हमें। आप उमेर भाई को सब्सक्राइब करें, उनको लाइक करें, बहुत अच्छे एंगलर हैं, बहुत स्ट्राइक होती है, बहुत अच्छा शिकार करते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।